ये म्यूजिक आपने कहीं ना कहीं तो सुना होगा एंड ये सुनने में जितना ज्यादा क्रीपी है उससे ही ज्यादा क्रीपी इसकी बैक स्टोरी है। अगर तुम ध्यान से सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि ये आवाज एक बिल्ली की है एंड ये उस वक्त रिकॉर्ड करी गई थी जब वो बिल्ली अपनी आखिरी सांसें ले रही थी और इसी रिकॉर्डिंग के बाद उसकी डेथ हो जाती है। ऑनर ने बिल्ली की डेथ के बाद इस रिकॉर्डिंग को स्लो करके इंटरनेट पे अपलोड कर दिया था। और अगर तुम लोगों को इस बात पर यकीन नहीं हो रहा है तो तुम इस ऑडियो की स्पीड को बढ़ाकर सुन सकते हो।